نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها واشفقن منها وحمله الانسان انه كان ظلوما جهولا بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون وقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين معزز سامعین خواتین اور حضرات آپ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ سب کو یہاں خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے ایک چھوٹا سا سوال پوچھتے ہیں خواتین سے بھی پوچھتے ہیں اور مردوں سے بھی پوچھتے ہیں ہم سب بلکہ دو سوال ہم سب آئینے میں اپنا منہ کیوں دیکھتے ہیں میرے خیال میں آج ایسا ہوا کہ گھر سے نکلتے ہوئے میں نے اپنی شکل کو دوبارہ آئینے میں دیکھا اور میرے دل میں یہ خیال آیا کہ میں آئینہ میں اپنی شکل کیوں دیکھ رہا ہوں خواتین سے بھی یہ سوال ہے کوئی تو اس کی وجہ ہوگی کہ ہم آئینہ جب بھی میسر آئے کہیں بھی کسی بھی جگہ تو ایک لمحہ ٹھٹک کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنا منہ دیکھتے ہیں ضروری نہیں ہے کہ دیکھنے کی وجہ خواتین کی بھی وہی ہو جو ہم مردوں کی ہوتی ہے ضروری نہیں ہے کہ جتنے ہم سب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اپنا منہ سب کے سب آئینہ میں دیکھتے ہوں بہت سارے لوگ دیکھنے کی زحمت گوارا نہیں کرتے ہوں گے یا ہو سکتا ہے زیادہ تر لوگ اپنی شکل آئینہ میں دیکھنا چاہتے ہوں اور یہ بھی ہے کہ جو حضرات جو خواتین آئینہ میں اپنی شکل دیکھتے ہیں یا دیکھتی ہیں ان سب کے دیکھنے کی وجہ ایک ہو کیا خیال ہے آپ کا سب جو آئینہ میں شکل دیکھتے ہیں اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی آپ سے سوال پوچھا گیا آپ اس کا جواب اپنے دل میں رکھیں اور ضرور اس کا جواب دیں آپ کہ میں اس لیے آئینے میں منہ دیکھتا ہوں پھر کہا گیا کہ سب لوگ ضروری نہیں ہے کہ سب لوگ آئینہ میں اپنی شکل دیکھتے ہوں پھر میں نے عرض کیا کہ جو دیکھتے ہیں خواتین دیکھتی ہیں مرد دیکھتے ہیں ضروری نہیں ہے ان سب کے دیکھنے کی وجہ ایک ہو لیکن کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوتی ہے اس وجہ کو ہم نے کبھی جانچنے کی کوشش کی ہے یا ہماری ایک عادت ہو گئی ہے کہ صرف دیکھنا اور چلے جانا اس کے بعد پھر یہ بھی سوال آتا ہے وہ بھی آپ سے میں یہ اپنے آپ سے میں باتیں کر رہا ہوں میری گفتگو اپنی ذات سے ہے کیونکہ یہ صبح کا تجربہ میں عرض کر رہا ہوں جب ہم آئینے میں دیکھتے ہیں تو کیا ہم اپنے آپ کو اچھا لگنے اور دکھنے کی کوشش کرتے ہیں یا ہم لوگوں کی نظر سے دیکھتے ہیں کہ لوگ ہمیں اچھا دیکھیں اور اچھا سمجھیں یہ دونوں باتیں الگ ہو گئیں لیکن آئینہ ہے کمال کی چیز وہ اس طرح کمال کی چیز ہے کہ آئینہ سچ بولتا ہے اور یہ بھی یہاں سوال کھڑا ہوتا ہے
आपसे भी ये आज सवाल और सवाल पे सवाल हो रहा है, आपने जवाब देते जाना है, खवातीन ने जवाब देते जाना है। भाई आईना सच बोलता है या नहीं बोलता? जो समझते हैं कि आईना सच बोलता है वो हाथ ऊपर करे। अक्सरियत मेरे दोस्तों की ये कह रही है कि आईना सच बोलता है। अब ये सवाल उठता है, ए मेरे भाइयों, ए मेरे बहनों, जो आईना अगर सच बोलता है तो हम आईने की जुबान समझते हैं? सच बोलता है ना, बोलना यानी वो हम कलाम होता है, समझ रहे हैं आप? समझ रहे हैं? यानी कि आईना इंसान से हम कलाम होता है। सवाल यह है कि ख्वातीन और मर्द, जो आईना हमसे गुफ्तगू कर रहा है, हम उसके सामने खड़े, उसकी जुबान समझ रहे हैं, उसकी बोली समझ में आ रही है या नहीं आ रही है? कहीं ऐसा तो नहीं है जो सैदी ने कहा कि यार मन तुर्की व मन तुर्की नमी दानो। सैदी शिराज ईरान के रहने वाले थे, वो फरमाते मैं तुर्की में गया तो वहां का आदमी मुझसे तुर्किश जुबान बोलने लगा और बड़ा खूबसूरत हसीन जवान था, मुझे बड़ा प्यारा लग रहा था, लेकिन मुझे दुख हो रहा था कि मेरा दोस्त तुर्की है और तुर्किश बोल रहा है लेकिन मुझे तुर्किश आ नहीं रही है। यानी कि एक दूसरे के ख्यालात को नहीं समझ पा रहे हैं। अगर एक को तुर्किश जुबान आती हो, वो आपके सामने खड़ा हो, वो आपसे बोल रहा हो और आप सुन भी रहे हैं, लेकिन उसकी माना आपको समझ में नहीं आ रही है, तो फिर वो मफहूम जो दिल में वो समाए हुए हैं वो कैसे समझ में आएगा? ए मेरे भाइयों, अगर आईना हमारे साथ बोलता है तो आईने की एक जुबान हुई। आईने की जब एक जुबान हुई तो ये भी सोचने की बात है कि आईने की जुबान हम समझते हैं या नहीं समझते। ये पिंडाल लगा हुआ है, ऊपर शामियाने तने हुए हैं, क्यों लगाए गए हैं, क्या वजह है? ये एक दिन में नहीं लगे हैं, आज इस एक दो दिन यहां हाजिर होकर देखता रहा, इनको काफी टाइम लगा है इनको खड़ा करने में, क्यों लगाए गए हैं? हम बड़े सुकून से बैठे हुए हैं इसके नीचे, आखिर इसकी वजह क्या है? हो सकता है इसलिए लगाए गए हो कि जितने सामईन हैं उनको छाऊं मुयसर रहे। हो सकता है इसलिए लगाए गए हो कि जितने सामईन हैं उनको अच्छे लगे, रंगारंगी खूबसूरत लगे, प्यारे लगे। ये अलग चीजें हो गई, ये दोनों चीजें अलग हो गई, इनकी तकाजा भी अलग हो जाएगी। दोस्तों, आईने के हवाले से बात हो रही थी। सूफिया इकराम फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला के दिल में ये इरादा पैदा हुआ, जो आयत करीमा मैंने तिलावत की, इन्ना अरदनल अमानत अल समावात वल अर्द, हमने पेश की अमानत आसमानों को और जमीनों को, वल जिबाल और पहाड़ों को, आसमान में कितनी कायनात आ गई, एक ये छोटा सा सैयारा जमीन का है जिस पर हम रहते हैं, इतने सैकड़ों हजारों जमीन इस खला में घूम रहे हैं, वो आसमानों में सब आ जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि अभी तो साइंस महवे हैरत है, हर रोज उनके सामने नई नई चीजें दरियाफ्त हो रही हैं। वो एक छोटा बच्चा जब मां की गोद में होता है, जब वो आवाज सुनता है, उससे बात करने वाले की गुफ्तगू सुनता है, तो उमूमन दो आवाजें होती हैं, उनमें से एक आवाज को तो वो छोटा बच्चा शायद पहचान लेता हो। वो आवाज भारी भी हो सकती है, वो आवाज धीमी भी हो सकती है, वो आवाज नरम भी हो सकती है, वो आवाज सख्त भी हो सकती है, लेकिन उस आवाज को वो छोटा बच्चा जो बिल्कुल चंद दिन हुए हैं उसको पैदा हुए, उस जुबान को शायद, मेरा गुमान है, वो समझता है। वो बाप की आवाज होती है, भाई की आवाज होती है, बहन की आवाज होती है, यही आवाजें उस बच्चे के आसपास सुनाई देती हैं।
वो माँ की आवाज होती है, मेरा गुमान है वो माँ की आवाज को पहचानता भी है, क्योंकि वो पेट में जब था माँ उसको अपने पेट में रखकर घूमती थी, सोती थी और बैठती थी, तो वो आवाजें उस वक्त भी शायद वो सुन रहा हो, तो वो आवाज माँ की मानूस नजर आती है। मासूम बच्चा छोटा रोना शुरू कर दे, भाई पुकारे, बहन पुकारे, बाप पुकारे, तो वो रोने से कभी कभी नहीं रुकता, माँ उसको एक मर्तबा कहे ओ मेरे बच्चे, तो वो बच्चा रोना खत्म कर देता है। ऐसे इत्तेफाक देखे आपने, वो जानता है कि जो मुझे प्यार करने वाली है, जिसने मुझे दूध पिलाना है, जिसने मुझे गोद में बिठाना है, ये वो आवाज हो सकती है। तो वो बच्चा उस आवाज को समझ लेता है। तो जो अल्लाह ताला फरमा रहा है वो कि हमने आसमान और जमीनों को अमानत पेश की, उन्होंने इनकार कर दिया। और फिर क्या हुआ, फहमलहल इंसान, और वो अमानत का बार जब इंसान के सामने रखा गया तो उसने उठा लिया। आसमानों में सारी कायनात आ गई। कायनात में मैंने अर्ज किया कि साइंस महवे हैरत है, जिस तरह एक छोटा बच्चा माँ की गोद में सिर्फ माँ की आवाज़ को जानता है और आवाज़ें सुन रहा होता है, लेकिन उसकी उसको पहचान नहीं होती। वो जैसे जैसे बच्चा एक महीने का तो शायद बाप का आवाज़ पहचानना शुरू कर दे, तीन महीने का शायद वो भाई की आवाज को पहचानना शुरू कर दे, क्या ऐसा होता है, क्या ख्याल है आपका? जब पांच महीने का तो घर के और अफराद की भी आवाज शायद वो पहचानना शुरू कर दे, एक साल का तो फिर अपने बाप और माँ के दोस्तों को पहचानना शुरू कर देता है, एक साल के बाद तो फिर उनके नाम भी वो याद करना शुरू कर देता है। साइंस तो इस वक्त उस छोटे कम उम्र बच्चे की तरह अभी वो कलकारियां मार रही है, वो सिर्फ आवाजें सुन रही है, उनको पहचानने की कोशिश कर रही है। और आफरीन हो साइंसदानों पर जो इस आवाज को सुनने के बाद हमारी तरफ नजरअंदाज नहीं कर देते, उस समझदार जहीन बच्चे की तरह उन आवाजों को कंखाल रहे हैं कि ये किसकी आवाज है, ये कहां से आ रही है, और ये आवाज़ शुमाल से या जुनूब से, इस आवाज़ के पीछे कोई ताकत है, इस आवाज़ के पीछे कोई पैगाम है। तो इन साइंसदान इसमें लगे हुए हैं, है वो साइंस कम उम्र लेकिन वो बढ़ रही है, एक छोटा बच्चा जिस तरह माँ की गोद में बढ़ता है। तो कहने का मकसद ये था कि इतनी बड़ी कायनात मेरे रब्बुल आलमीन ने बना दी है, और खुद कह रहा है कि इस कायनात का बोझ मैंने आसमानों को भी सौंपना चाहा, जमीनों को भी सौंपना चाहा, मैंने पहाड़ों को भी सौंपना चाहा, फअबैन अन यहमिलनहा, इनकार कर दिया हम नहीं उठाएंगे। इंसान को जब मैंने कहा कि उठाओगे, उसने कहा लब्बैक। क्यों साइंसदान उन आवाजों के पीछे भागते हैं, क्यों दूरबीनियां लेकर खलाओं को घोरते हैं, क्यों घोरते हैं? क्योंकि इंसान ने खुदा की हुक्म से वो बार सर पर उठा लिया है, खुदा की मशीयत थी, अल्लाह की मर्जी थी कि इस कायनात का बोझ ये इंसान उठाए। जो मैंने इसमें राज पोशीदा कर रखे हैं उनको इंसान उन राजों पोशीदा राजों तक पहुंचने की कोशिश करे। ए इंसान तू बड़ी अजमत वाला है, इंसान तो बड़े शान वाला है, और ये शान तुझे जबाल पहाड़ों ने नहीं बख्शा है कि तुम उनकी चोटी पर चढ़कर और तुम ये समझो कि मैंने जिंदगी का राज पा लिया है। ये तुम्हें राज किसी समुंदर में कश्ती पर सफर करते हुए सिर्फ नहीं मिल सकता, हवा में किसी तैयारे में सफर करते हुए सिर्फ नहीं मिल सकता, बहुत राज है इससे बढ़कर जो तू हवा में तैयारे में बैठकर पानी में किसी शिप में बैठकर वो राज पा रहा होता है। इसके आगे और बहुत सारे राज हैं जो ए इंसान खुदा ने तेरे लिए ही रखे हैं, और तुझे उनको उन राजों को पाना है। यही जुस्तजू है जो अल्लाह ताला हम और आपसे चाहता है। इंसान के लिए वही कुछ है, लैसल इंसान इल्ला मा सा, ये अल्लाह का वादा है, इंसान को उतना कुछ मिलेगा जितनी वो मेहनत करेगा।
तो बात से बात हो रही थी, तो खुदा ने जब पहाड़ों से, जबलों से, पहाड़ों से, आसमानों से, ज़मीनों से पूछा, इनकार इंसान को कहा, उसने बोझ उठा लिया। आखिर क्यों इंसान ने बोझ उठाया? मैं आजिस बहुत खताकार है, कम इल्म और जाहिल है, मुझे माफ़ कीजिएगा अगर कोई गलती हो जाए तो बदनीयत से नहीं है, वो आप फरमाएंगे आपने गलत कहा, आजिस अपनी तसहीह कर लेगा और आपका मशकूर रहेगा। इसलिए शायद इसलिए इंसान ने ये बाहर उठा लिया कि खुदा को भी तलाश थी इंसान की। आपसे मैंने सवाल किया था कि आईने में क्यों शक्ल देखते हैं आप? आपसे सवाल हुआ था पहले, दिल में जवाब रखा था आपने। अच्छा, अब मैं अर्ज कर देता हूं, हो सकता है मेरा जवाब गलत हो सकता है। आपने जो जवाब रखे हैं खवातीन और मर्द ने, आप भले नोट कर लें अपने कागज कलम में। आज इसका ख्याल है गलत भी हो सकता है, आज इसका ख्याल है इसलिए हम अपनी शक्ल देखते हैं क्योंकि हम अपने आप से प्यार करते हैं। बुरा नहीं है, बुरा नहीं है, आज इसको बुरा नहीं समझता। इसलिए हम शक्ल आईना में देखते हैं कि हम अपने आप से प्यार करते हैं। ये गुमान सुबह मेरे दिल में आया। अब इंसान के हवाले से मैं अर्ज कर रहा था कि अल्लाह ताला ने इंसान को कहा उजा उठाओगे बोझ। सूफिया का कहना है कि दरअसल अल्लाह ताला की ये मशीयत थी, क्योंकि अल्लाह के आगे कोई देर नहीं है, अल्लाह ताला के आगे कोई रुकावट, कोई मुश्किल है नहीं, क्योंकि वो बेपनाह ताकतों वाला है। और फिर वो मेरा परवरदिगार, वो अजमत वाला है कि उस जैसा कोई है ही नहीं। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफ्वन अहद। जब वापस घरों को जाएं तो इस आयत करीमा का तर्जमा बड़े आराम और सुकून से तिलावत करने के बाद अच्छी तरह इसको पढ़िएगा कि मेरे रब की अजमतें क्या है। वो खुद खुदा अपना तारुफ करवा रहा है, तो इससे बढ़कर और क्या तारुफ हो सकता है। अल्लाह ताला की मशीयत थी, इरादा था कि ये शायद मैं गलत हो सकता हूं, ये आसमान भी बोझ उठाने के काबिल है या नहीं वो खुदा जानता है, जमीन उठाने के काबिल है या नहीं वो खुदा जानता है, पहाड़ ये बोझ उठाने के काबिल थे या नहीं खुदा जानता है, लेकिन इंसान ने कह लिया कि मैं उठाऊंगा। शायद ये अल्लाह ताला की मर्जी थी, ये खुदा का इंतखाब था कि ये तखलीक है मेरी जो मैंने बड़े प्यार से बनाई है, ये जिम्मेदारी उठाए। ये भी एक तसव्वुफ के हवाले से गुफ्तगु हो रही है, क्यों आखिर अल्लाह ताला ये चाह रहा था। अल्लाह तबारक व ताला की दिल में भी ये ख्वाहिश थी कि मुझ जैसा तो कोई है नहीं, मेरी ताकत भी सबसे आला है, मेरी शान भी सबसे आला है, मेरा कोई हमसर भी नहीं। अल्लाह ताला चाहता था कि मुझे भी कोई ऐसा चाहिए जिसमें मैं अपने आप को देख सकूं। तो वो इंसान बनाया जिसको आईने से उसको हम, बात तवील हो रही है लेकिन माजरत है, आईने से तशबीह देते हैं। शीशे को आपने देखा है सामने से साफ चमकता हुआ दमकता हुआ होता है भाई, होता है या नहीं होता है? ऐसे सुन होकर तू ना बैठे ना, आज इसको महसूस हो के जो अर्ज की जा रही है, शीशे की सामने वाली सूरत को देखें, साफ और शफाफ होती है या नहीं? अब शीशे को, आईने को, मिरर को पलटें, उसको पलटें, पीछे से शफाफ होता है नहीं होता? पीछे से चमकता है, पीछे से अक्स नजर आता है, पीछे उसके कोई मसाला सा लगा हुआ होता है जो उसकी हकीकत को छुपा देता है, जो सामने वाले हिस्से के बिल्कुल बरक्स होता है, ऐसा होता है या नहीं होता? खुदा ने इंसान को बनाया, उसका एक जाहिर बनाया और उसका एक बातिन बनाया, उसके बातिन, उसके रूह कलब और उसके अंदर की जो हकीकत है, अल्लाह ताला फरमाता है वो मेरा अमर है,
वो मेरा राज है। इंसान जो तेरे अंदर जो कलब और रूह खुदा ने रख दिया है, ये किसी वडेरे या पीर या किसी ताकतवर के हिस्से में नहीं आया। ए मेरे भाइयों, ए मेरे दोस्तों, आप भले चढ़ाई पर सोते हो, भले आप के पास मोटर कार ना हो, भले आप तैयारे में सफर नहीं करते, भले आप के बैंक बैलेंस इतना ज्यादा नहीं है, लेकिन रूह और कल्ब जो अल्लाह ने तुझे बख्शा है, खुदा ने अपने इस बख्शिश में कोई कमी नहीं छोड़ी कि ये वडेरा है तो इसको मैं कुछ और दूं, ये वडेरा नहीं है तो मैं इसको कुछ और दूं, ये पीर है तो मैं इसको कुछ और दूं, ये पीर नहीं है तो मैं इसको, नहीं नहीं, अल्लाह ताला की नजर में सब इंसान बराबर है। मेरे आका की नजर में सब इंसान बराबर हैं। फरमाते हैं किसी को किसी पर फोकित नहीं है। किसी को काले होने की वजह से उसको ताना न दे। मेरे नबी के जो जो पैगाम है, जो इरशाद है, जो फरमान है, वो उसकी खिलाफ वर्जी हो जाए। मेरे प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं न गोरे को काले पर फजीलत, न काले को गोरे पर फजीलत, तुम सब एक बराबर हो। तो इसी तरह खुदा ने, अल्लाह ने आप सबको एक जैसा कल्ब और रूह अता किया, आप सबको दिमाग अता किया। उस कल्ब और रूह को खुदा ने कह दिया कि ये मेरा अमर है, मेरा राज है, और इसकी हकीकत ऊपर है, खुदा के कुर्ब में। तुम्हारे कल्ब, क्यों हम कहते हैं कि भाई दिल को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे करो, हमेशा अर्ज करते हैं, क्या कहते हैं, दस्त बकार दिल बयार, हाथ कार की तरफ और दिल यार की तरफ। कहते हैं दिल यार की तरफ क्यों कहते हैं, क्यों खुदा कहता है कि ये दिल मेरा राज है, और ये खुदा कहता है कि इस दिल की कुंजी मेरे हाथ में है, वो खुदा कहता है कि ये दिल मेरे हाथ में है, खुदा कहता है ये दिल, ये मेरे, ये आपका दिल मेरे दो उंगलियों के दरमियान है। क्यों आए हैं आप इतने लोग यहां पर, क्यों आई है इतनी सारी ख्वातीन यहां पर, यहां तो कोई चीज दुनियावी मिल तो नहीं रही, यहां कोई चीनी नहीं बांटी जा रही, यहां कोई गंदम नहीं मिल रही, यहां कोई टिकट नहीं बांटी जा रही, कुछ भी नहीं है, क्यों आए हैं? क्योंकि आज खुदा की मर्जी थी कि ये कंदुकोट वाले, ये जगमाबाद वाले, ये लाड़काना वाले, ये दादू वाले, ये पंजाब सियालकोट वाले, ये फैसलाबाद वाले, ये केपीके वाले, ये बलूचिस्तान वाले, ये सिंध वाले, ये कराची वाले, सब नहीं, सब नहीं, सब नहीं, खुदा ने कहा फुलां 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 इब्ने फुलां, फुलां इब्ने फुलां, उस घर में बैठने वाला, वो जिसके कपड़े भी इतने साफ नहीं, जिसके पास टिकट के पैसे भी नहीं है, जिसकी जूती भी टूटी हुई है, जिसके जिसकी दिल में सिर्फ तमन्ना है कि मैं जाऊं इन जिक्र वालों के पास, और कोई असबाब है ही नहीं। खुदा ने उसके इरादे को देखा, अल्लाह ने उसकी नीयत को देखा, अल्लाह ताला ने उसकी तड़प को देखा, अल्लाह ताला ने यूं उंगल फेरी, वो बंदा यहां पहुंच गया। ये है खुदा की मेहरबानी जो इतने लोग यहां बैठे हुए हैं आज, इसलिए यहां बैठे हुए कि खुदा ने आपके दिलों को यूं मोड़ दिया, इस तरह मोड़ा है जिस तरह उसकी शान है, वरना तो हम और आपसे बढ़कर अमीर लोग हैं, जिनके पास हमसे ज्यादा वसायल हैं, आपसे ज्यादा वसायल हैं, जिनके पास यहां पर हवाई जहाज में बैठकर आना भी मुश्किल नहीं है, यहां पर आना उनके लिए हवाई जहाज पर भी मुश्किल नहीं होगा, उनको हेलीकॉप्टर पर आना भी मुश्किल नहीं होगा, मोटर कार पर आना भी मुश्किल नहीं होगा, और उनके पास टाइम भी होगा, वो घर में बैठे हुए होंगे, हो सकता है टांग टांग पर चढ़े हुए वो ये सोच रहे हो आज क्या करना है, उनको याद भी नहीं आ रहा हो कि आज क्या करना है, यानी मसरूफियत भी नहीं है, लेकिन वो नहीं आ सके, यानी असबाब वाले पीछे रह गए, दौलत वाले पीछे रह गए, हवाई जहाज वाले, हेलीकॉप्टर वाले, मोटर कार वाले पीछे रह गए, लेकिन अगर कोई पहुंचे हैं, बिटाई साहब जगह जो शेर है जो वो फरमाते हैं, डाढ़न लाए डुकार हीणन हथ वरतो हबीब जी,
बेटा ऐसा फरमाते हैं जोरावरों के लिए कहत साली हो गई, ताकतवरों के लिए कहत साली हो गई, ताकतवरों के दरवाजे बंद हो गए, जो कमजोर थे वो कामयाब हो गए, क्योंकि उन्होंने महबूब की हाथ को थाम लिया। कितने खुशकिस्मत हैं, आज मुझे पता नहीं कि महबूब ने आपका हाथ थामा है या आपने महबूब का हाथ थामा है। यह भी एक राज है, यह भी एक राज है जिसका जवाब नहीं है कि महबूब ने मेरी कलाई थामी और मुझे खींच कर यहां बिठा दिया, या मैंने महबूब के दामन को पकड़ लिया और यहां पहुंच गया। कोई तो राज है, और यह राज आज नहीं ए फकीरो, आज नहीं, ये कयामत के दिन खुलेगा और खुदा खुद तुम्हें बताएगा। अल्लाह ताला की जात खुद तुम्हें बताएगी कि उस दिन नवंबर की फला तारीख, रबीउल अव्वल की फला तारीख, इस साल को इतने बजे तू जो फला जगह पहुंचा था ना, उस दिन तूने मेरी दामन नहीं थामी थी, मैंने तुम्हारे हाथ को पकड़ा था। तुम्हारा तो इरादा भी नहीं था, तुम तो बहाने बनाना चाह रहे थे कि किस टाल मटोल से मैं न जाऊं, लेकिन खुदा कहता है कि मेरे दिल का मेरे अंदर तेरी मोहब्बत थी, मैंने तुझे कलाई से पकड़ा और तुझे इसी जगह पहुंचा दिया जहां तू जाना भी नहीं चाहता था। भाई कितने मुझे तो रश्क आ रहा है जो चलकर आए हैं ना यहां तक, शायद मैं लफाजी कर रहा हूं, शायद मैं मुबालगा कर रहा हूं, लेकिन दिल से पूछ रहा हूं कि मेरा दिल कह रहा है कि मुबालगा नहीं है। जो सफर करके आए, जो तकलीफें सह कर, आप पर रश्क आता है, आप पर रश्क आता है कि कैसे पहुंचे आप। बहुत सारे लोगों का तो नाम का भी पता नहीं है, बहुत सारे लोगों की तो शक्लों का पता नहीं है, बहुत सारे लोगों की कौमियत का पता नहीं है, आज एक दूसरे को देख रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यह होती है खुदा की मर्जी और मशीयत जो हर कदम पर हमें नजर आती है, लेकिन हम चूंकि उस बिनाई से महरूम हैं इसलिए इसको समझते नहीं है। अल्लाह ताला फरमाता है जिससे मुझे प्यार हो जाता है, जिससे मुझे प्यार हो जाता है उसकी निशानी यह है कि मैं उसको अपने प्यारों के करीब कर देता हूं। अल्लाह ताला फरमाता है दुआएं लाखों मांगते हैं, हम तेरे प्यारे बनना चाहते हैं, हम तेरे प्यारे बनना चाहते हैं, हम ये करना चाहते हैं, हम वो करना चाहते हैं, हम ये करना चाहते हैं, हम ये वो करना चाहते हैं, दुआएं पर दुआएं, दुआओं पर दुआएं, डाडल लाए डुकार बतो। पता नहीं वो जो दुआएं मांग रहे हैं वो जोरावर हैं या नहीं, ये मुझे पता नहीं। लेकिन ये पता है कि कमजोरों से खुदा को प्यार है, ये पता है कि मेरे हबीब को उन कमजोरों से प्यार है। आपके पास क्या कुछ नहीं है जो आपको आपके हकों से महरूम करते हैं, आप उनके साथ क्या कुछ नहीं कर सकते, आप क्या कुछ नहीं कर सकते। वो कहते हैं कि चींटियां भी अगर मुत्तफिक हो जाएं तो शेर की खाल उधेड़ सकती हैं, चींटियां भी मुत्तफिक हो जाएं शेर की खाल उधेड़ सकती हैं। आप सब्र से काम ले रहे हैं, आप हौसले से काम ले रहे हैं, लेकिन एक बात जहन में रखें, सब्र और हौसले के साथ कोशिश को शामिल कर, सब्र और हौसले के साथ मेहनत को शामिल कर, सब्र और हौसले के साथ काम को शामिल कर दें। समझ में आ रही है बात, हाथ ऊपर करें, समझ में नहीं आ रही है तो न करें। मेहनत को शामिल करें, काम को शामिल करें, हिम्मत को शामिल करें, खामोश मत बैठे,
तो इस आपके सब्र और हौसले को, इस बर्दाश्त को चार चांद लग जाएंगे। तो क्यों इंसान ने ये बार उठाया? क्यों खुदा चाहता था? अल्लाह ताला चाहता था कि मुझसे तो कोई है नहीं, तो कौन है जो मेरी इस सिफात का, मेरी जात का बोझ उठा सके, जो मुझे जाने ना, मुझे पहचाने ना, मैं मेरी अजमत क्या है, मेरा शान क्या है? इंसान को बना दिया, उसके बातिन को आईने के उस चमकते हुए तरफ की तरह बना दिया है। आईने का चमकता हुआ, पहली बात हुई थी जिसमें मुंह नजर आता है, समझ में आई थी बात, ये उसके रूह और कलब का तरफ है, ठीक है। लेकिन जब शीशा ऐसे ही हो और पीछे खुरदुरा और बदजेब कोई एक लेयर, एक तह चढ़ी हुई नहीं है, तो वो सिर्फ ग्लास है, शक्ल नजर नहीं है। शक्ल नजर आएगी, नजर आएगी, शक्ल नहीं आएगी, क्योंकि नजर उसके आर पार चली जाएगी तो काम तो नहीं होगा। तो अल्लाह ने उसके पीछे जिस्म को जड़ दिया, रूह के साथ जिस्म को जड़ दिया, ये खुदा कर सकता है, साइंस आज तक न कर सकी है, शायद न कर सके। खुदा ने उस रूह के साथ जिस्म को जड़ दिया, अंदर हो गया चमकता हुआ तरफ, जिस्म हो गया एक लेयर की तरह, पैंट की तरह, मसाले की तरह, रंग की तरह, क्योंकि जिस्म इस मिट्टी से बना है। पता है आपको, उलमा बताते हैं ना, इंसान मिट्टी से बनाया गया, बताते हैं, आपने सुना है नहीं सुना है? अगर आपने सुना है तो हाथ ऊपर करें। इंसान मिट्टी से बनाया गया, मिट्टी की हकीकत क्या है? कदूरत। मिट्टी की हकीकत क्या है? कदूरत, कसाफत। मिट्टी की हकीकत क्या है? कपड़े को लगे भाई साफ करो, करते हैं साफ? नहीं करते। कपड़े मैले हो गए, साबुन से धो, वॉशिंग मशीन में डालो, ये मिट्टी उतरे। मिट्टी का काम ही कसाफत है। तो इस चमकते हुए रूह और कलब के साथ जिस्म को जड़ दिया, जो मिट्टी, पानी, आग, हवा से बनाया गया, ये तो ऐसे अनासर हैं जिनकी एक दूसरे से बनती नहीं, ये चार अनासर ऐसे हैं जिनकी एक दूसरे से बनती ही नहीं है। आग होगी तो पानी नहीं होगा, पानी होगा तो आग नहीं होगी, है? आग जल रही है, थोड़ा सा पानी डालें, आग खत्म। हवा जब आएगी तो पानी को कुछ से कहीं ले जाएगी, कितना भी पानी रुकना चाहे नहीं रुक सकता, मिट्टी का अपना मिजाज है। चारों अनासुर को बनाया, कसाफत उनमें मौजूद, शीशे पर चढ़ा दी, अब वो आईना तैयार हो गया। आज मैं कल सुबह आज आते हुए शक्ल देख रहा था, आप भी ने कहा है कि हम भी शक्ल देखते हैं, है ना? मैंने अर्ज किया क्यों देखते हैं, तो आज इसके दिल में ख्याल आया इसलिए देखते हैं, हमें अपने आप से प्यार है। जब आईना तैयार हो गया, उस आईने में खुदा सामने आ, खुदा को अपनी रहमानियत भी, मग़फ़िरत, गफ़ारियत, रहमानियत, शफ़क़त, इनायत, सब चीज़ें नजर आई, तो खुदा अपने ऊपर आशिक हो गया। क्यों? गुस्से सा कोई है ही नहीं। हम कहते हैं कि इंसान पर आशिक हो गया, खुदा अपने ऊपर आशिक हो गया। शीशे में क्या होता है? जो सामने आता है वही होता है ना भाई, शीशे में कौन होता है? तो मेरे भाइयों, ये इस कसाफत और इस शफाफियत को साथ लेकर चलना, यही इंसानियत है। अब हम कोशिश करते हैं कसाफत उतर जाए, भाई मैं जा रहा हूं, कसाफत खत्म हो, कसाफत खत्म हो। भाई खुदा, मेरे भाइयों, अल्लाह ने कसाफत और शफाफियत को मिला दिया, हम कसाफत को उतारना चाह रहे, वो फिर आईना तो नहीं रहेगा, वो तो शीशा। यहां खड़े हैं गुलखान, उस तरफ खड़े हैं अल्लाह रिनो साहब सिंधी, गुलखान को नजर आएगा, गुलखान तो है नहीं, अल्लाह रिनो नजर पे बचे, क्योंकि वो पीछे कसाफत है ही नहीं। तो ये खुदा की मशीयत है, खुदा चाहता है कि बंदे बार बार मेरे दर पर आए, सर झुकाएं। हम कैसे सर झुकाते हैं? हम ऐसे सर झुकाते हैं, मैंने तो 40 साल नमाजें पढ़ी हैं। हाँ भाई, 40 साल, यानी ये फजूल बात मैं अर्ज कर रहा हूँ, माफ़ कीजिए, मैंने 10 हज किए हैं। ये दिल में हो सकता है कि आपके दिल में नहीं होगा, ऐसे मैं सोच रहा हूँ, अपने आप से बात कर रहा हूँ। मैंने 35 उम्रे किए हैं, ओ
डिटल एडेज बाबा घना उम्र के आए सही एक टे चार पंज सही मुझे ख्याल में पंजा थी वह सही बुध पंजा उम्र डिटल घणन उम्र गुद हुए मूसा चेस पंटी सही पंटी उम्र है मूसा गुड हाँ यह असि पिसंद यह असि पिसंद बेशक वो बेशक वो लेकिन कसाफत असान जे जिस्म जो हिस्सो आ या कसाफत होंदी तो खुदा के दर से किरंदासू न सो दोस्तों गाल मा गाल निकली वही तो इस बयान को तवील करने के बजाय खत्म करने की कोशिश करते और शाह साहब का पूरा शेर सुनाता हूं अंधन अंधुकार सजन लधो सोजरो ये इस पर गौर कीजिएगा अंधन अंधुकार सजन लधो सोजरो आज जो आए हुए हैं प्यादा वनी पार प्या संभ्रिया की न सवार सुहणन सुहणिन साथ विन्याया हीणन पाता कोजन पाता हार वो कह रहे हैं कि अंधे जो थे कोर चश्म जो थे वो कोर चश्म ही रह गए अंधे जो थे वो अंधे ही रह गए जिनकी बीनाई थी उनको रोशनी नजर आई अबू जेल ने देखा था ना मेरे आका व मौला हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो कहने लगा था कि आप नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक आपने इसमें क्या देखा है इन्हों में आपने क्या देखा है तो वो अंधन अंधकार जो नाबीन है उनको कुछ नजर नहीं आया जिनकी बीनाई थी उनको रोशनी नजर आ गई जो पैदल चल रहे थे वो मंजिल पर पहुंच गए जिनके पास बेहतरीन घोड़े और गाड़ियां थी उन्होंने अभी तैयारी ही नहीं की पैदल चलने वाले मंजिल पहुंच गए और जो सवारियों वाले थे उन्होंने अभी तैयारी नहीं की जो खूबसूरत थी सहेलियां संगियां उनको उनका महबूब छोड़कर चला गया खूबसूरत हसीन जमील चेहरा रखने वाली सहेलियों को उन नौजवान औरतों को उनका प्यार करने वाला उनको छोड़कर चला गया जो काली कलोटियां थी जिनको कोई नहीं चाहता था उनका ऐसा नसीब खुला कि महबूब उनके पास चल गया और उनके गले में हार डाल दिया समझ रहे हैं बात डाढ़न लाए डुकार वर्तो हीणन हत हबी बजो ताकत वालों के लिए कहत साली है माने या न माने जो कमजोर हैं वो भिटाई साहब का कॉल है जो कमजोर हैं वो कामयाब हैं क्योंकि उन्होंने अपने महबूब का हाथ थामा हुआ है और महबूब की जो पसंद है वो दौलत की वजह से ताकत की वजह से पैसे की वजह से नहीं है महबूब की जो पसंद है वो रंगत की वजह से नहीं है कि ये हसीन ये सफ़ेद ये काला इस वजह से नहीं है महबूब की जो पसंद है वो उसका शान ही निराला है वो उसकी दिल की तलब को देख रहे हैं उसकी मोहब्बत और अदब को देख रहे हैं इस वजह से वो जो काली कलोटियाँ थी वो महबूब को पाने में कामयाब हो गए तो मेरे दोस्तों आपसे ये बातें तो होती रहेंगी आज ये कुछ तफसीली कुछ ज़्यादा तवील बात हो गई मैं गुमान करता हूँ कि ऐसी चीज़ हम कोई ज़रूरी हो जो हमसे कहना आपसे वो रह न जाए तो ऐसे ताल्लुक रखने वाले जिनको खुदा ने यहाँ पहुँचा दिया है तो इस ताल्लुक को जोड़ दिया है ये तार खुदा ने जोड़ दी है अब हमारी जिम्मेदारी है कि इस ताल्लुक इस तार को टूटने न दें इस ताल्लुक और तार को मजबूत और मुस्तहकम रखें और एक और बात ख्वातीन के लिए भी लाजम है मर्दों के लिए भी लाजम है कि इस मोहब्बत और ताल्लुक को जो हमें अपने महबूब से हासिल हुई है उसके बुनियाद पर हम सजदे शुक्र बजा लाएं और आज घर जाकर आज इस तो सजदे शुक्र करेगा इतने अच्छे दोस्त मिले हैं इतने प्यारे दोस्त मिले हैं तो आज इस तो सजदे शुक्र करेगा ये कहने की बात नहीं होती ये करने की बात होती है आपको भी अर्ज़ है अगर आपको भी ऐसी मोहब्बत मिल गई है अगर आपको भी महबूब का हाथ मिल गया है अगर आपको महबूब ने थाम लिया है अगर आपका हाथ भी महबूब की दामन में पड़ गया है तो आप भी सजदे शुक्र अदा कर सकते हैं ये ऐसी नेमत है
जो बड़े खुश नसीब लोगों के हिस्से में आती है, याद रखिएगा, ये हर एक हिस्से में नहीं आती। अल्लाह यश्तबी इलैहि मन यशा, खुदा चाहे जिसको अपनी दोस्ती के लिए चुन ले, ये खुश नसीब लोगों के हिस्से में आती है। तो इस नेमत पर हम ये कह सकते हैं कि आज अल्लाह ने हमें अपनी तरफ बुलाया है। समझ रहे हैं आप, इस नेमत के मिलने के बाद हम ये कह सकते हैं कि अल्लाह ने आज हमें अपनी तरफ बुलाया है। और फिर मैंने अर्ज की कि जिस्म भी खुदा ने दिया है और इस जिस्म की ज़रूरियात इस दुनिया में ही पैदा की हैं, तो ए फकीरों, इस रूह को खुदा का कुर्ब चाहिए, इस जिस्म को मेहनत और मशक्कत चाहिए, वरना तो ये जिस्म नाकारा हो जाएगा, बीमार हो जाएगा। तो आज के बाद जितने नौजवान हैं, जितने मेरे भाई हैं, आपने मेहनत और मशक्कत को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना है। आए हाँ, आज हाथ ऊपर करें। हम कारोबार करेंगे, हम तिजारत करेंगे, हम मेहनत करेंगे, हम कमाएंगे, हम जमीनों को खेड़ेंगे, हम बीज डालेंगे, हम गंदम बीजेंगे, हम धान का फसल बीजेंगे, हम अपनी जो कारीगरी और हुनरमंदी जो हमें आती है उसको इस्तेमाल करते हुए हम अपना रोजगार कमाएंगे। भाई आपने वादा किया है, किस हालत में वादा किया है? जब महबूब का हाथ आपके हाथ में है, इसलिए इस वादे का कदर कीजिएगा। तो हम कारोबार करेंगे और मेहनत करेंगे, जब दौलत अल्लाह हमें अता फरमाएगा अपने ऊपर खर्च करेंगे, जो अच्छे से अच्छी चीज जो खुदा अल्लाह ताला इंदल्लाह जमीलुन व युहिब्बुल जमाल, खुदा हसीन है और वो खूबसूरती को पसंद करता है। अच्छी चीजें जितनी वसत है हम अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी बीवी के लिए, अपने माँ बाप के लिए, अपने रिश्तेदारों पड़ोसियों और लोगों के लिए भी हम खरीदेंगे इंशाल्लाह। ये तंग दिल कभी भी नहीं होना चाहिए। हाथ ऊपर करते हैं कि हम अपना दिल तंग नहीं रखेंगे, क्योंकि मेरे नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो अपने लिए पसंद करते हो वो अपने भाई के लिए पसंद करो। लेकिन ये भी अल्लाह ताला फरमाता है कि इस तरह खर्च न कर दो कि तुम्हारा अपना हाथ ही तंग हो जाए। ऐसा खर्च करने की इजाज़त कुरान मजीद में नहीं दी गई है कि आपने इतना खर्च कर दिया दोस्तों पर या अपने पर या फैमिली पर कि आपका हाथ ही तंग हो गया, और फिर सवाल करते फिरें कि भाई आप कुछ कर्ज दोगे। फकीरों को ये रवादार नहीं है, मुझे भी ये रवादार नहीं है। कारोबार करेंगे हम सब, मेहनत करेंगे और अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे। जिस तरह हमेशा अर्ज की गई है कि कम से कम 10,000 कदम हम फकीरों ने, हम सब ने रोजाना उठाने हैं ताकि हमारी सेहत सही रहे। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखना है, डॉक्टरों से रबते में रहना है, ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ना चाहिए। सेहत आप इसको बहुत बड़ी अहमियत दें। जिन लोगों के भी वजन ज़्यादा हैं, हम सब अपने वजन को कंट्रोल करें। और इसी तरह तालीम की बड़ी अहमियत है। हमारे नौजवान तालीम के मैदान में आगे जा रहे हैं और उनको ज़्यादा ज़रूरत है तालीम भी हासिल करें, उसके साथ हुनर भी सीखें। रात उलमा को आपने सुना कि उनमें नौजवान बच्चे आ रहे थे, उनमें बहुत सारों ने कहा, किसी ने कहा कि मैं टेलरिंग मैंने सीख ली है, किसी ने कहा मैंने ड्राइविंग सीख ली है, किसी ने कहा कि मैंने इलेक्ट्रिसिटी का काम सीख लिया है, किसी ने कहा कि मैं आगे पढ़ने की तैयारी कर रहा हूँ। यानी कि वो ये मदरसे के नौजवान आकर ये तरतीबवार बता रहे थे। तो आप लोगों ने क्या सोचा है भाई, अपने प्रोग्राम बनाएं, वो वाकिफ करें कि क्या करना चाहते हैं। और जो भी गवर्नमेंट की जॉब भी है तो वो ईमानदारी और सच्चाई से और जिम्मेदारी से करें, इसमें डंडी न मारें, अपने फराइज़ मनसबी ईमानदारी से अदा करें। और आज और हम सब ने ये अज़म करना है, हम किसी पर जुल्म नहीं करेंगे, क्योंकि मेरे नबी ने जालिमों से कभी भी मोहब्बत नहीं की है। और कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं जालिमों से मोहब्बत नहीं करता। और आपने अभी अभी कहा है कि हमने महबूब की दामन को थाम लिया है। जी, जिसके थाम दामन में हाथ महबूब के होंगे तो वो कैसे जुल्म करेगा। और आपसे गुजारिश है, औरतों पर जुल्म न करें, औरतों पर जुल्म न करें, औरतों पर हाथ मत उठाएं, उनसे ज्यादती न करें। और आप सबसे ताकीदी गुजारिश है, मैं अपने आप को भी नसीहत करता हूं और आपको भी, अपनी बच्चियों को तालीम दिलाएं, जैसे बेटों को तालीम दिलवा रहे हैं ऐसी बच्चियों को तालीम दिलवाएं।
और उनकी हौसला अफजाई करें, उनकी हौसला अफजाई करें, उनकी राह में रुकावट न खड़ी करें, उनकी हौसला अफजाई करें कि वो आगे बढ़ें, वो समझदार बनने बन जाएंगी इंशाल्लाह, वो जिम्मेदार बन जाएंगी और वो खुद अपने पाँव पर खड़े होने के काबिल बन जाएंगी। और आपसे एक और खसूसी ताकीद है कि बच्चियों के साथ, बेटियों के साथ ज्यादा तआवुन करें। दोबारा दोहरा, क्या कहा, क्या कहा, बेटियों के साथ, मैंने नहीं सुना, वो जोर से बोल फिर कहें। मुझे उम्मीद है कि आप उनकी तालीम और उनकी निजी जिंदगी के फैसलों में उनसे आप ज्यादा ताउन करेंगे। ये बात मैं ख्वातीन को भी अर्ज करता हूं, मर्द और खातून दोनों मिलकर उमूर खानादारी को ऐसा हसीन बनाएं, ऐसा हसीन बनाएं कि बच्चियों की तरबियत अच्छे माहौल में हो। अगर मियां बीवी का राबता और ताल्लुक आपस में खराब है, एतमाद का फुकदान है, उन वो एक दूसरे के बारे में अच्छे ख्यालात नहीं रखते, तो बच्चों की खास तरबियत होगी तो कभी भी नहीं। आप और हम तो महबूब के दामन में हाथ थामने की उम्मीदें लगाए बैठे हैं, तो मेरे नबी ने क्या कहा है, जब आखिरी वक्त था कि औरतों पर जुल्म न करना। सुनाए हुजूर ने क्या फरमाया था आखिरी लम्हात में, जुल्म न करना। तो कभी भी जुल्म न करें और उनके साथ ताउन करें। और ये जो हमारे रूहानी तलबा जमा जमात इस्लाल मुस्लिमीन जमीयत उलमा जो मेडिकल कैंप मुनाकिद करते हैं, जो तिजारत के लिए सेमिनार मुनाकिद करते हैं ताकि माहौल बने, हमारे दोस्त कारोबार करें और आगे बढ़ें, उनको इस मैदान में और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। जमात इस्लाल मुस्लिमीन रूहानी तलबा जमात जमीयत उलमा ताहिरिया और जितने भी फुकरा खुलफा हजरात जिन्होंने मेहनत करके इतने सारे दोस्तों को यहाँ लेकर आए हैं, ऐसे भी दोस्त सामने बैठे हुए हैं जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी इस जमात की खिदमत तबलीग में सामने बैठे हुए हैं, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी जमात की खिदमत तबलीग के लिए वक्फ़ किया, तो उनके लिए हम दुआ करते हैं, हम उनके बुलंदी दर्जात और सेहत की दुआ करते हैं। तो इसलिए आप सब अहबाब जितने भी हैं तबलीग के लिए वक्त निकालें, वफद की सूरत में या खुलफाए इकराम बाहर निकलें, नए नए लोगों को दावत दें, लेकिन लोग हमारे अपने अमल को ज़रूर देखेंगे, इसलिए इसका ध्यान रहें। और आखिर में तरीके ज़िक्र अर्ज़ किया जाता है कि बाएं जानब यहाँ इंसान का दिल है, ये मर्द ख़वातीन सबको इजाज़त है, यहाँ दिल है, इस दिल की तरफ तवज्जो करें, खड़े बैठे लेटे सोए जागे, ये दिल जिक्र कर रहा है अल्लाह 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 अल्लाह। जितने भी नए लोग हैं, नई ख़वातीन हैं, उन सबको इजाज़त है कि ये जिक्र है और ये जिक्र कल्बी है और ये दिल से होता है, ज़ुबानी जिक्र ज़ुबान से होता है, वो करें आप, इससे बना नहीं है। और ये हज़रत गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कि उर्स मुबारक का महीना है और अल्हम्दुलिल्लाह उनका फैज़ भी हमारे इमाम रब्बानी मुजद्दद मुनव्वर अलफ़सानी रहमतुल्लाह ताला अलैह और ऊपर के मशाइख़ के तवस्सुल से नक्शबंदियों को हासिल है। तो उस पीरान पीर की नसीहत और हिदायत यह है कि अज़्ज़ाकिरु लिल्लाह तआला मन यज़्कुरु बिक़ल्बिही, फरमाते हैं ज़ाकिर वो है जो अपने दिल से अल्लाह का या को जिक्र का जिक्र करता है, मन लम यज़्कुरु बिक़ल्बिही, जो दिल से जिक्र नहीं करता फ़वलैस बिज़ाकिरिन, वो जिक्र वाला नहीं है। तो ये कल्बी जिक्र आपको समझ में नहीं भी आए तो कोशिश करें कि ये आपके दिल में जिक्र आ जाए और दिल अल्लाह की याद में शागिल हो जाए। उसकी अलामत ये है कि काम काज में जब दिल की तरफ तवज्जो करेंगे तो दिल का तवज्जो अल्लाह की तरफ होगा, अल्लाह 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 अल्लाह। ये खफी जिक्र है, ये तवज्जो से होगा और ख्याल से होगा। एक दूसरे को जिक्र कल्बी का तरीका ज़रूर समझाने की कोशिश करें, कुछ लोगों को समझने में साल साल लग जाते हैं, तो वक्त कलील है इसलिए मैं बयान को मुख्तसर कर रहा हूँ। मुराकबा रोज़ाना करें, जिस तरह सुबह अर्ज़ किया गया, ख़त्म शरीफ पढ़ें और आँखें बंद कर लें, तवज्जो दिल की तरफ कि दिल में जिक्र हो रहा है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हुज़ूर अलैहिस्सलाम का फैज़ मशाइख़ नक्शबंद मुर्शिद कामिल के तवस्सुल से हमारे दिलों में आ रहा है, तो ये मुराकबा का मामूल बना लें। और चूंकि आजकल कोरोना वायरस बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहा है, सैकड़ों जिंदगियां इस वजह से उनके चिराग गुल हुए हैं, तो आप सबको ताकीद है
कि इस वायरस को मजाक न समझें, इस कोविड 19 के मामले में एहतियात करें। और कुछ लोगों ने मास्क लगाए हुए हैं, आपको शाबाश, आपसे आप जितने मास्क लगाए हुए हैं ना, उनको मेरी तरफ से बहुत प्यार, बहुत प्यार। वो मेरा दिल जो है ना, वो आपके साथ है। और जिन्होंने मास्क नहीं जेब में रखे हुए, मास्क रखें। आप जब भी हुजूम वाली जगह जाएं तो मास्क पहन लें। तो ये हम इससे बचने की हम सब कोशिश करेंगे। आपसे एक ये भी गुजारिश है, जिन्होंने वैक्सीनेशन नहीं करवाई है, आप वैक्सीनेशन करवा लें, अपनी ज़िंदगी को हलाकत में न डालें। ये एक मुअद्दबाना आजिज़ाना आपसे गुजारिश है। तो इंशाल्लाह ये रब्ता रहेगा, जो ये इंतज़ामात जब लोगों ने किए उनके लिए हम दुआगू हैं, जिन्होंने ये टेंट खड़े किए, अलखादमीन ने दिन रात मेहनत करके इस निज़ाम को अच्छा बनाया, उनके हम मशकूर हैं। लंगर पकाने वाले, पुलिस के अहबाब, रेंजर्स के अहबाब, और यहाँ की जो इंतज़ामिया है, असिस्टेंट कमिश्नर साहब, SP, DSP, जितने भी अहदेदारान हैं उनके मशहूर हैं। और जब आप वापस जाएं तो यहाँ आराम और तहमुल बुर्दबारी से निकलिएगा, एक दूसरे का रास्ता बंद मत कीजिएगा, ऐसा ना हो कि रास्ते ब्लॉक हो जाएं और लोगों को तकलीफ़ हो। अल्लाह ताला आपका वापसी का सफ़र आसान करें, आपको वापस जाने की इजाज़त है, आप वापस जा सकते हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह।